बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला छींक को पसंद फरमाते हैं। अल्लाह लफ्ज़ स्नीजिंग। सही बुखारी हदीस नंबर 6223। सही बुखारी हदीस नंबर 6223। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, उनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला छींक को पसंद करता है और जमाई को नापसंद करता है। इसलिए जब तुम में से कोई शख्स छींके और अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो हर मुसलमान पर जो उसे सुने हक है कि उसका जवाब यरहमुकल्लाह से दे। लेकिन जमाई शैतान की तरफ से होती है, इसलिए जहाँ तक हो सके उसे रोके, क्योंकि जब वो मुंह खोल कर हा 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 कहता है तो शैतान इस पर हंसता है। There is a hadith on the authority of Hazrat Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu that the Prophet, peace be upon him, said, Allah loves sneezing and dislikes yawning. Therefore, when one of you sneezes and says Alhamdulillah, every Muslim who hears it has the right to answer it with Yarhamukallah. But yawning is from the devil, so stop it as much as you can, because when he opens his mouth and says ha ha ha, the devil laughs at him. अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला कुरान मजीद और अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फ़रमाए। व आखिरु दावा अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।